गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, एज यू नो वी आर डूइंग द वेज टू एक्सप्रेस द कंसंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन अबाउट मोलारिटी एंड मोलारिटी वी हैव स्टडीड ऑलरेडी. नाउ द नेक्स्ट वे इज मोल फ्रैक्शन. मोल फ्रैक्शन इट इज़ द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ मोल्स ऑफ वन कंपोनेंट टू द टोटल नंबर ऑफ मोल्स दैट इज सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट प्रेजेंट इन द सॉल्यूशन. वी डिनोट इट बाय एक्स, but the actual name, this is not x, we will not say x to this. The actual name of this x is zeta, zeta, zeta. We will say zeta to it. In some books you can see n also, n ko jaise niche badha diya gaya ho, that is called as eta also, but in most of the books it is zeta. So we can express the mole fraction by zeta. Zeta is equivalent to moles of component upon total moles of solution. Suppose there are two components. There are two components in a solution, that is A and B. Clear? A and B, suppose. And we want to calculate the mole fraction of A. So what is the formula for that? The formula for that is the moles of A upon total number of moles. Like I am saying you that there are two components in the solution A and B. So whatever will be the moles of A plus whatever will be the moles of B, we will add both these, it will become total number of moles, and whatever will be the number of moles of A, we will divide it by 3. Now suppose we are having two components A and B, and in the solution there is one mole of A and 3 moles of B. So what will be the total number of moles? 3 plus 1, it will become 4. And if we want to calculate the number of moles of A, so zeta of A, yani mole fraction of A, is equivalent to number of moles of A upon total number of moles. That is the number of moles of A plus number of moles of B. So it means the mole fraction, suppose in a solution there is one solute and one solvent. Two things are there only, and we want to calculate the number, we want to calculate the mole fraction of solute. So the formula will be moles of solute upon total moles of solution, that is the moles of solute plus moles of solvent. And if we want to calculate the mole fraction of solvent, then what will be the formula? Moles of solvent upon total moles of solution, that is the moles of solute plus moles of solvent. See, suppose we are having two components in the solution, or we are having three components in the solution, or we are having four components in the solution. Whatever components we are having the solution, we can calculate their mole fraction. Like say we are having three components A, B and C. Now suppose we want to calculate the mole fraction of A. So it will be zeta of A, your x of A, is equivalent to moles of A upon total number of moles. That is moles of A plus moles of B plus moles of C. If we want to calculate the mole fraction of B, so mole fraction of B is equivalent to moles of B upon total number of moles of solution. Then if we want to calculate the mole fraction of C, then moles of C upon total number of moles of solution. Now when we will calculate XA or zeta A plus zeta B plus zeta C, means if we have calculated the mole fraction of A and mole fraction of B and mole fraction of C, and we are going to add all the mole fractions which were present in the solution, so the resultant will be always 1. The resultant will be always 1. It means that whatever number of components are present in a solution, the sum of their mole fraction will be always 1. Like you can understand this example. Suppose we are having apple, suppose we are having, and we are distributing that apple among 4 or 5 students. Okay, so one piece we have cut and distributed among all. Sabko humne de diya. Ab suppose we are collecting back that pieces of apples and we are joining that. So it will become one only. One hi hoga na. So mole fraction kya hai? Mole fraction is the फ्रैक्शन ऑफ कंपोनेंट्स प्रेजेंट इन अ सॉल्यूशन. तो जब उन सबको हम बाद में प्लस करेंगे तो वो बराबर किसके हो जाएगा? वन के ही इक्वलेंट हो जाएगा ना, बिकॉज उस वन को ही तो हमने अलग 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 पार्ट्स में डिवाइड किया था. सो जितने भी एक सॉल्यूशन के अंदर कंपोनेंट्स होते हैं, उन सबके मोल फ्रैक्शन का अगर हम सम करें, चाहे वो 4 हैं, 5 हैं या 10 हैं,
उनका सम हमेशा वन ही आएगा, इट विल ऑलवेज बी इक्वल टू वन। ये बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है। द सम ऑफ मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑल द कंपोनेंट्स इन द सॉल्यूशन इज ऑलवेज इक्वल टू वन। क्लियर? दो कंपोनेंट्स है तो भी वन, टू कंपोनेंट्स है तो भी वन, थ्री कंपोनेंट्स है तो भी वन ही रहेगा। नाउ वी विल सी वन एग्जांपल। वी आर हैविंग अ क्वेश्चन, एन इंडस्ट्रियल गैस कंटेन्स 64.0 ग्राम्स ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड इन एवरी 750 ग्राम्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। सो इट मीन्स सल्फर डाइऑक्साइड इज सोल्यूट हियर एंड कार्बन डाइऑक्साइड इज सॉल्वेंट, बिकॉज कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर सल्फर डाइऑक्साइड है। तो इट मीन्स सल्फर डाइऑक्साइड को, गैस को डिसॉल्व किया गया है कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर। तो इट मींस कार्बन डाइऑक्साइड इज अ सॉल्वेंट एंड सल्फर डाइऑक्साइड इज अ सॉल्यूट। व्हाट इज द मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड? मोल फ्रैक्शन वी हैव टू कैलकुलेट, एंड फॉर मोल फ्रैक्शन व्हाट वी वांट द नंबर ऑफ मोल्स। एंड हियर इन द क्वेश्चन दे हैव गिवन अस द मास। द मास ऑफ सॉल्यूट इज 64 ग्राम्स एंड द मास ऑफ सॉल्वेंट इज 750 ग्राम्स। सो फर्स्ट वी हैव टू कैलकुलेट द नंबर ऑफ मोल्स। वी नो द नंबर ऑफ मोल्स वी कैन कैलकुलेट बाय यूजिंग द फॉर्मूला mass of solute upon molar mass of solute. Mass of solute is here 64 grams and molar mass of solute, that is sulfur dioxide, sulfur 32 and oxygen 16. Here we are having two atoms of oxygen, so 16 into 2 it will become 32. Clear? So 32 plus 32 it becomes 64. So 64 divided by 64 it will become 1 mole. ठीक है ना? तो वन मोल ही हमारे पास इसका आंसर आने वाला है। ये जो आपको रेड रेड कटिंग दिखाई दे रही है दैट इज ग्राम, ग्राम से ग्राम कट गया तो ये हमारे पास वन मोल आ गया। ठीक है, आपकी यूनिट होती है ना मोलर मास की ग्राम पर मोल, एंड मास की यूनिट क्या होती है ग्राम्स। सो नाउ द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्वेंट। सॉल्वेंट का द मास इज गिवन 752 टू आस एंड मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन का मास है 12 और ऑक्सीजन का होता है 16, सो 16 मल्टीप्लाइड बाय 2 इट विल बिकम 32, 32 प्लस 12 इट बिकम्स आई गेस 44, सो 750 अपॉन 44 इट विल बिकम 17.05। तो नाउ वी आर हैविंग द मोल्स ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड 1 मोल एंड मोल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड 17.05 मोल। सो इट मीन्स सोल्यूशन में यही दोनों चीज़ें हैं, सो द टोटल number of moles of the solution will become 17.05 plus 1, that is 18.05. clear? Now we have to calculate the mole fraction of sulfur dioxide. So the mole fraction of sulfur dioxide is number of moles of sulfur dioxide upon total number of moles in the solution. Number of moles of sulfur dioxide we have calculated 1, and total moles of the solution we have calculated 18.05. So 1 divided by 18.05, it will become 0.05540. Now students, if we talk about the unit, so the mole fraction is independent from the unit. It is not having any unit. Why? Because we are dividing the number of moles by number of moles. So moles and moles cut jayenge. Upar bhi humne moles hi liye the, niche bhi moles hi liye the. To iski koi bhi unit nahi hoti hai. Clear? नो यूनिट। एंड यहाँ पर हमारा कुछ टेम्परेचर से भी लेना देना नहीं है, वी आर टॉकिंग अबाउट नंबर ऑफ मोल्स। सो दिस इज़ ऑल्सो इंडिपेंडेंट फ्रॉम टेम्परेचर, लाइक मोलालिटी की हमने बात की थी, मोलालिटी इज़ ऑल्सो इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर एंड मोल फ्रैक्शन इज़ ऑल्सो इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर, जबकि मोलालिटी वॉज डिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर ना, बिकॉज मोलालिटी इज डिपेंडेंट ऑन वॉल्यूम and volume is dependent on temperature. So indirectly molarity is also dependent on temperature, but molality is independent from temperature and mole fraction is also independent of temperature. So आपने देखा यहाँ पर हमने mole fraction निकाल लिया। One more question I'll explain you. 0.100 moles of NaCl is dissolved into 100 grams of pure water. What is the mole fraction of NaCl? Now the solute is NaCl like salt here, एंड सॉल्वेंट इज वाटर। वाटर में हमने सॉल्ट मिक्स कर दिया है, एंड वाटर इज 100 ग्राम्स एंड सॉल्ट इज 0.100 मोल्स। मतलब सोल्यूट का तो दे हैव गिवन अस द नंबर ऑफ मोल्स, लेकिन सॉल्वेंट का उन्होंने हमें क्या दिया है, मास। सो वी विल कैलकुलेट द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्वेंट ऑल्सो, बिकॉज हमें नंबर ऑफ मोल्स पूरे सोल्यूशन के चाहिए। सो हाउ वी विल कैलकुलेट दिस, द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ water is equivalent to given mass upon molar mass. Given mass is 100 grams and molar mass is 18 gram per mole of water ka.
तो वी विल डिवाइड 100 बाय 18, इट विल बिकम 5.56 मोल। ये हमारे पास किसके मोल्स आ गए, वाटर के। NaCl के मोल्स हमें कितने गिवन हैं, 0.100। सो मोल्स ऑफ सॉल्यूशन निकालने के लिए हम दोनों के मोल्स को प्लस कर लेंगे, दैट इज़ 100 प्लस 5.56, इन दोनों को प्लस कर लिया हमने। एंड वॉट वी हैव टू कैलकुलेट, वी हैव टू कैलकुलेट द मोल फ्रैक्शन ऑफ NaCl। सो द मोल फ्रैक्शन ऑफ NaCl इज इक्वल इन टू मोल्स ऑफ NaCl अपॉन टोटल नंबर ऑफ मोल्स। मोल्स ऑफ NaCl गिवन टू अस 0.100 एंड टोटल नंबर ऑफ मोल्स इन द सॉल्यूशन इज 5.56 प्लस 0.100। ये कितना हो जाएगा आपका 5.66 समथिंग। दोनों को डिवाइड करेंगे तो इट विल बिकम 0.018। सो 0.108 इज़ द मोल फ्रैक्शन ऑफ NaCl। एज आई हैव टोल्ड यू, मोल फ्रैक्शन का कोई यूनिट नहीं होता, सो वी विल राइट ओनली 0.018। क्लियर। वन मोर क्वेश्चन, अ 12 ग्राम आइसोप्रोपाइल एल्कोहल, फॉर्मूला ऑफ आइसोप्रोपाइल एल्कोहल इज C3H7OH, इट इज़ ऑलरेडी गिवन टू यू सो दैट यू कैन कैलकुलेट द मोलर मास इजिली, इज डिजॉल्व इन 80 ग्राम्स ऑफ वाटर। सो आइसोप्रोपाइल एल्कोहल को डिजॉल्व किया गया वाटर में, इट मीन्स आइसोप्रोपाइल एल्कोहल इज सोल्यूट एंड वाटर इज सॉल्वेंट। कैलकुलेट मोल फ्रैक्शन ऑफ आइसोप्रोपाइल एल्कोहल इन द सोल्यूशन। कैसे करेंगे स्टूडेंट्स, सेम वे आइसोप्रोपाइल एल्कोहल का मास गिवन है, वाटर का भी मास गिवन है। फर्स्ट वी नीड टू कैलकुलेट द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ बोथ ऑफ आइसोप्रोपाइल एल्कोहल एज वेल एज ऑफ वाटर। देन वी विल कैलकुलेट द टोटल नंबर ऑफ मोल्स बाय एडिंग द मोल्स ऑफ आइसोप्रोपाइल एल्कोहल एंड द मोल्स ऑफ वाटर एंड देन वी विल कैलकुलेट द मोल फ्रैक्शन ऑफ आइसोप्रोपाइल एल्कोहल। सी द मास ऑफ सोल्यूट दैट इज आइसोप्रोपाइल एल्कोहल इज 12.60, सो वी विल कैलकुलेट इट्स नंबर ऑफ मोल्स। नीचे देखो आंसर में, द मोल्स ऑफ सोल्यूट दैट इज आइसोप्रोपाइल एल्कोहल इज इक्वल टू मास ऑफ सोल्यूट अपॉन मोलर मास ऑफ सोल्यूट। मास ऑफ सोल्यूट इज गिवन 12.60 एंड मोलर मास ऑफ सोल्यूट वी कैन कैलकुलेट, फॉर्मूला हमारे पास है। सो C3 तो कार्बन का मास है 12, तो 12 × 3, देन H8 है तो कितना हो जाएगा हमारे पास, H7OH होता है ना, तो हमने टोटल नंबर H ले लिए, H कितने हैं टोटल इसमें देखो, 7 ये और 1 ये, 8 हो गए ना। सो 1 × 8 एंड ऑक्सीजन का कितने आइटम है हमारे पास, 1 ओनली, सो 16। तो टोटल इन सब का हमें सम कर लेना है, इट विल बिकम 12 × 3 = 36 प्लस 8 प्लस 16, सबको प्लस कर लेंगे, हमारे पास मोलर मास आ जाएगा। वी विल डिवाइड 12.60 बाय दिस मोलर मास, सो इट विल बिकम 0.21 मोल हमारे पास सोल्यूट के हो गए, यानी कि किसके हो गए हमारे पास, आइसोप्रोपाइल एल्कोहल के। इसी तरीके से वी विल कैलकुलेट द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ वाटर, वाटर का मास हमें 80 गिवन है एंड मोलर मास ऑफ वाटर इज 16 एंड बिकॉज यहाँ पर हमारे पास वाटर में वाटर ही है ना, तो 2 + 16 × 18 आ गया हमारे पास मोलर मास वाटर का, तो 80/18 इज इक्वल टू 4.44। सो 4.44 मोल्स आर ऑफ द मोल्स ऑफ सॉल्वेंट एंड 0.21 मोल्स आर द मोल्स ऑफ सोल्यूट। वी विल ऐड बोथ दीज, सो इट विल बिकम द टोटल नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सोल्यूशन, 4.44 एंड 0.21, इट विल बिकम 4.65 समथिंग। ठीक है, इसे हमें अब क्या करना है, अब हमें क्या निकालना है, द मोल्स ऑफ सोल्यूट, मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट। सो मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट इज इक्वल टू मोल्स ऑफ सोल्यूट दैट इज आइसोप्रोपाइल एल्कोहल अपॉन टोटल नंबर ऑफ मोल्स इन द सोल्यूशन। सो मोल्स ऑफ सोल्यूट हम निकाल चुके हैं, दैट इज 0.21 एंड टोटल नंबर ऑफ मोल्स कितने हो जाएंगे, 0.21 प्लस 4.44, मोल से मोल कट जाएगा, इनको डिवाइड करेंगे तो 0.045 ये हमारे पास आ गया क्या, दिस इज द मोल फ्रैक्शन ऑफ आइसोप्रोपाइल एल्कोहल। सो इन दिस वे वी कैन कैलकुलेट द मोल फ्रैक्शन, वेरी सिंपल, इट्स जस्ट यू हैव टू कैलकुलेट द नंबर ऑफ मोल्स। इफ द मास इज गिवन यू कैन ईजिली कैलकुलेट द नंबर ऑफ मोल, इफ मास इज नॉट गिवन नंबर ऑफ मोल्स इज गिवन देन इट इज मोर इजियर एंड इन सम क्वेश्चन दे विल गिव यू द वॉल्यूम ऑल्सो एंड डेंसिटी ऑल्सो। सो विद द हेल्प ऑफ वॉल्यूम एंड डेंसिटी फर्स्ट यू कैन कैलकुलेट द मास एंड विद द हेल्प ऑफ मास यू कैन कैलकुलेट द नंबर ऑफ मोल्स। बट ऐसा यूजुअली मोल फ्रैक्शन के क्वेश्चंस में ऐसा बहुत कम होता है। जब आप लोग नेक्स्ट पार्ट करोगे इसका, दूसरे क्वेश्चंस, अब आपका वन पार्ट इज ओनली लेफ्ट दैट मास परसेंटेज एंड वॉल्यूम परसेंटेज, उसमें ज़्यादातर देते हैं वो, पर इसमें बहुत कम होता है। ठीक है, तो इस तरीके से यू कैन कैलकुलेट
मास की हेल्प से नंबर ऑफ मोल्स एंड नंबर की ऑफ मोल्स की हेल्प से यू कैन कैलकुलेट द मोल फ्रैक्शन. ठीक है स्टूडेंट्स. सो ऐसा भी आप कर सकते हैं, सपोज यू आर हैविंग टू कंपोनेंट्स इन द सॉल्यूशन ए एंड बी एंड यू हैव कैलकुलेटेड द मोल फ्रैक्शन ऑफ ए. सो एज वी नो द सम ऑफ मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑल द कंपोनेंट्स प्रेजेंट इन द सॉल्यूशन इज ऑलवेज वन. तो अगर आपको बी का भी मोल फ्रैक्शन निकालना है और सॉल्यूशन में सिर्फ दो ही चीज़ें हैं ए एंड बी, ए का मोल फ्रैक्शन यू हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड, सो यू कैन सब्ट्रैक्ट द मोल फ्रैक्शन ऑफ ए फ्रॉम वन. सो वट एवर विल बी लेफ्ट दैट इज़ द मोल फ्रैक्शन ऑफ बी. तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि सॉल्यूशन में अगर तीन या चार सब्सटेंसेस प्रेजेंट हैं उसमें से आपने दो या तीन का निकाल लिया है तो उन सबको सम करके आप वन में से माइनस कर सकते हैं. लास्ट वाला जो कंपोनेंट है उसका मोल फ्रैक्शन निकालना ज़रूरी नहीं है. सो इन दिस वे यू कैन कैलकुलेट दिस क्वेश्चन. दिस इज़ अ वेरी सिंपल मेथड टू कैलकुलेट दिस. थैंक यू स्टूडेंट्स.